अबे तेरी नानी का लंगोट मारू कौन है जो सोने नहीं दे रहा है गधा। पापा बुरा ना माने होली है। अबे होली है तो क्या सर पर चढ़ जाओगे तुम? एक लेटे हुए आदमी के ऊपर थल से पानी डालते हो, नालायक शर्म नहीं आती तुम्हें? अरे पापा ये ऐसा वैसा पानी नहीं था, ये पास वाले गंदे नाली का पानी था, इसमें गौमूत्र और गोबर मिलाया है मैंने। बुरा ना मानो होली है। क्या गंदे नाले का पानी? ऐसी घिनौनी हरकत करते हुए लज्जा नहीं आती तुम्हें? अभी बताता हूँ तुम्हें, रुको। पापा लज्जा तो आई थी और रंग लगा के चली भी गई। क्या क्या मतलब है तेरा? मतलब लज्जा आंटी आई थी, रंग लगा कर चली गई, आपको पोछ भी रही थी, और अगर ये बात मम्मी को पता लग गई तो आपको नाले में डालकर स्पेशल होली मनाई जाएगी आज। अरे अरे देखो बाप से मजाक करता है शैतान कहीं का। अच्छा सुनो, तुमको और कुछ तो नहीं मालूम है ना? मुझे तो सब मालूम है, क्योंकि करता हूँ मैं हुड़दंग, अब जमेगा होली में रंग, और छिड़ेगी आप और मम्मी में जंग, और इस जंग में मैं हूँ मम्मी के संग, क्योंकि मैं हूँ लौंडा दबंग। अरे अरे सुन मेरा लाडला बेटा, ये ले 100 रुपए, होली है ना, जाओ जाओ बेटा एंजॉय करो समझे, और अपनी मम्मी से जिक्र मत करना किसी भी बात का। क्या बताएं, आजकल के लौंडे ससुरे बाप के भी बाप होते जा रहे हैं। इसकी नानी का लंगोट बहुत जुल्म ढाए हैं इस टुड़ैल ने हमारे ऊपर। आज मौका है, होली के बहाने जग फेंक के मारता हूँ, खोपड़ी तो फूट ही जाएगी ससुरी की। अरे मर गए, अरे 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 बप्पा रे, बहुत बुरी तरह पड़ी है, लुगाई को तो खामोखा ही दोष देता हूँ, साली किस्मत ही खराब है, साला हमारे भाग्य में ही चटकना लिखा है। ये बुरा ना माने होली है, मैंने तो पड़ोस वाली आंटी को भी मारा था गुब्बारा। हाँ हाँ ठीक है, अब जाके अपने बाप का मुँह काला कर। बुरा न मानो होली है, होली है सब लगाते हैं, आज के दिन तो कोई बुरा मानता ही नहीं है। लो लेकिन हमने बुरा मान लिया, क्या करोगे बोलो? लो फिर मान लिया बुरा, बोलो क्या करोगे? बोलो ना क्या करोगे, और कान खोल के सुन लो दोनों बाप बेटा, आज होली है तो इसका फायदा उठाओ मूर्खो। आखिर चल क्या रहा है इस लालची औरत के दिमाग में, बोलती है कि फायदा उठाओ। अरे पापा होली है, लज्जा आंटी को रंग लगाओ, गले लगाओ, फायदा उठाओ होली का, बिल्कुल ही मूर्ख। मेरा शरीर दर्द ना करे ये तुमसे बर्दाश्त नहीं होता ना? अरे मूर्खो आज होली है, अपना मुंह काला करो और गांव से गेहूं मांग कर लाओ, समझे? मुंह काला करके गेहूं मांगे, मतलब भीख मांगे हम? ये तो बहुत ही शर्मनाक काम है। छी अरे कल मुहे, मुंह काला करो कोई नहीं पहचानेगा, और पूरे साल राशन की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, समझे? अरे नहीं नहीं तुम ही करो मुंह काला, तुम्हें तजुर्बा भी है, तुम पहले भी तो कई बार पड़ोसियों के साथ मुंह काला करवा चुकी हो। अरे कल मुहे मेरी असलियत सुनोगे तो हार्ट अटैक आ जाएगा, मैंने शादी के पहले भी कई बार मुंह काला करवाया था, फिर मेरे बाप ने तंग आकर मेरे हाथ पीले करवा दिए। लगता है मुंह काला करवाने की आदत बचपन से है इनको। बंद करो अपनी बेहूदी बकवास और मुंह काला करो और गेहूं मांग कर लाओ, चलो। पहले पापा को भेजो तभी मैं जाऊंगा, इस आदमी का मुंह काला करो पहले। ये ऐसे नहीं मानेगा, मैं भी सरिया गरम करती हूँ, पिछवाड़े पे पड़ेगा तभी मजा आएगा। अरे नहीं नहीं मैं तो कब से तैयार हूँ मुंह काला करवाने के लिए। लो बताओ क्या दिन आ गए, ऐसी जिंदगी से तो अच्छा है हम आत्महत्या कर लें। को एक आइडिया देता हूँ, इस औरत ने आपसे काम करा करा कर भर रखी है अपनी तिजोरी, तो आज मौका है, छीन लो अपना अधिकार। देखो बेटा ऐसा है, ये आधी टेढ़ी बात हमसे मत करो, सीधे सीधे बताओ क्या बोलना चाहते हो। अरे पापा आज हमें कोई नहीं पहचान पा रहा है, थोबड़े पे कलर जो इतना लगा हुआ है, मम्मी भी नहीं पहचान पाएंगी, जाओ और लूट लो तिजोरी, और क्या उसका तीर उसी पे चला दो। अरे इतनी आसानी से तिजोरी लूटने नहीं देगी वो, तिजोरी के नाम पे तो यमराज से भी भिड़ जाएगी वो। अरे मूर्ख आदमी, होली का फायदा उठाकर हम उनको गुलाल की जगह मिर्च पाउडर लगाएंगे, और फिर खेल देना अपना खेल, और क्या। बाबू जी नमस्कार, बुरा ना मानो होली है, गुलाल लगाने आए आपको? हाँ हाँ लगा लो देवर जी, गुलाल भी लगा लो और गले भी लगाओ, आज मेरा मनोज पति घर पर नहीं है। बचाओ बचाओ ये कैसा गुलाल है, अब आया मजा, ये
चाबी किधर है इसकी? हेलो पुलिस स्टेशन, एक आदमी अपनी वाइफ की आंखों में मिर्च झोंक कर तिजोरी लूट रहा है। कौन सी चाबी है इसकी? बचाओ बचाओ, आंखें फूट गई मेरी। हवलदार, पहले एक बाटला पानी इसके मुंह पे मारवाए, अब एक बाटला पानी इसके ठोबड़े पे मारो। अरे कल मुहे, तू चोर बन के अपने ही घर में डाका डाल रहा है। हवलदार जी, इसको तो फांसी ही होनी चाहिए। ऐसे छोटे अपराधों के लिए फांसी की सजा नहीं होती मूर्ख औरत। तो फिर उम्र कैद कर दो, इनके शरीर की सारी हड्डियाँ तोड़ दो, पिलास से इनकी उंगलियों के नाखून खींच लो। नहीं नहीं, हमें कानून मत सिखाओ मूर्ख औरत, चुप हो जाओ। चुप? तो फिर इसे मेरे साथ अकेला छोड़ दो, मैं इसकी होली हैप्पी करती हूँ। मैं मर जाऊंगा पर इसके साथ अकेला नहीं रहूंगा, मुझे जेल में डाल दो इंस्पेक्टर साहब, इस पनौती स्त्री से मुझे बचाओ। क्या तूने मुझे पनौती कहा?